खांसी की सबसे अच्छी होम्योपैथिक सिरप के बारे में, जिसका नाम है डॉक्टर रिकवेज R8 कफ सिरप। यह एक होम्योपैथिक मेडिकामेंट है जो कि बहुत सेफ है। होम्योपैथिक मेडिसिन है, विदाउट साइड इफ़ेक्ट्स है फ्रेंड्स। इसका इस्तेमाल हम खांसी में करते हैं, यानी कि खांसी यानी कफ में। खाने के बाद या पहले, यानी कि खाने से पहले इस सिरप को लिया जा सकता है फ्रेंड्स। अधिकतम मात्रा 5 ml आप ले सकते हो। दवा लेने का माध्यम ओरल कैविटी यानी कि मुंह से लेना है आपको। आवृत्ति यानी कि दवा को कितनी बार आपको लेना है, दवा कितने बार लेनी है, दिन में 4 बार, मैक्सिमम 5 ml आप ले सकते हो फ्रेंड्स। दवा लेने की अवधि डॉक्टर के सलाह के अनुसार होनी चाहिए। अन्य निर्देश अगर आप पूछताछ करनी है कोई भी, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से पूछताछ कर सकते हो फ्रेंड्स।